कहानी की शुरुआत में दिखाते कि रैमजी फिर डीलर से गन लेने आता है, लेकिन वो उससे ज़्यादा पैसे मांगता है और गन देने से मना कर देता है क्योंकि रैमजी के पास पूरे पैसे नहीं होते और वो उसके ऊपर गन पॉइंट कर लेता है। लेकिन रैमजी के हैंड अजीब तरीके से इलोंगेट होते हैं और उस डीलर को मार देते हैं। इधर दूसरी ओर बैरी मॉनिटर की बात से परेशान होता है और वो क्राइसिस के बाद का फ्यूचर देखने के लिए जाता है। लेकिन जब बैरी फ्यूचर में जाने लगता है तभी उसके पैर में चोट लग जाती है स्पीड फोर्स की वजह से, जिससे वो फ्यूचर में नहीं जा पाता और उसके पैर की चोट हील भी नहीं हो रही होती है। जिससे कि बैरी गिडियन से उसके बारे में पूछता है और गिडियन उसे अर्थ 3 के फ्लैश के पास जाने के लिए बोलती है और बैरी यहाँ पर अर्थ 3 के फ्लैश के पास आता है और वो उसका ट्रीटमेंट करता है। और बैरी अर्थ 3 के फ्लैश को मॉनिटर की बातें बताता है और चोट कैसे लगी ये भी बताता है। तभी जे गैरिक जो अर्थ 3 का फ्लैश होता है वो उसे इस बारे में बताता है और साथ ही उसे ये भी बताता है कि उसने ऐसी मशीन बनाई है जिसकी हेल्प से वो बैरी के माइंड को फ्यूचर में भेजकर फ्यूचर को देख सकते हैं। और बैरी ऐसा करने के लिए तैयार हो जाता है और वो उस डिवाइस की हेल्प से फ्यूचर देखने लगता है। लेकिन मशीन से निकली इलेक्ट्रिक वेव्स बैरी की बॉडी सही नहीं कर पाती और बैरी वहाँ पे बेहोश हो जाता है। और जब बैरी होश में आता है तब वो उन्हें बताता है कि जो मॉनिटर ने बोला था वो सच था, क्योंकि उसने मिलियंस ऑफ फ्यूचर देखे और यूनिवर्स तभी बच रहा था जब फ्लैश की डेथ होती है। उसके बाद जे गैरिक और उसकी वाइफ बैरी को वापस अर्थ 1 पर छोड़ने आते हैं। दूसरी ओर सिसिल एक केस लड़ रही होती है अगेंस्ट अलेग्रा नाम की लड़की के, लेकिन उस लड़की का वकील उसे जेल की सजा के लिए बोलता है। लेकिन सिसिल अलेग्रा का माइंड पढ़ लेती है और वो जज को सजा देने से रोक लेती है क्योंकि वो निर्दोष होती है। फिर सिसिल आयरिस को अलेग्रा की फाइल देती है और उसकी इन्वेस्टिगेशन करने के लिए बोलती है। और आयरिस राफ के साथ एक आई विटनेस से मिलने जाती है, लेकिन वहाँ अलेग्रा पहले से ही होती है और वो आई विटनेस मर चुका होता है। और अलेग्रा एक मेटा ह्यूमन होती है और वो अपनी पावर्स का यूज़ करके वहाँ से भागने लगती है। लेकिन तभी जो उसे पकड़ लेता है और सीसीपीडी ले जाता है और उससे पूछताछ करने लगता है कि तभी सिसिल भी वहाँ आती है और उसे उस रात हुए हादसे के बारे में सच बताने के लिए बोलती है। तो अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखा है तो वीडियो आपको जरूर पसंद आ रहा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को जरूर लाइक करना और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन भी प्रेस कर देना, जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। पहले अलेग्रा उसे कुछ भी बताने से मना कर देती है, लेकिन जब उसे सिसिल पर ट्रस्ट होने लगता है वो उसे सब बातें बताती है कि जब स्टार लैब में एक्सप्लोजन हुआ था और उस एक्सप्लोजन की वजह से उसे पावर मिली थी, तब वो अकेली नहीं थी, उसे पावर्स मिली थी क्योंकि उसकी कजन पर भी इसका असर हुआ था और उसके पास भी सेम ऐसी पावर्स है जैसी उसके पास है। और उसकी कजन ने उस आदमी को मारा होता है जिसके लिए उसे पकड़ा गया है। कि उसी वक्त उसकी कजन सीसीपीडी में आ जाती है उसे मारने के लिए और आयरिस इस बारे में बैरी को कॉल करके बता देती है। और फिर बैरी फ्लैश बनकर वहाँ पर उसकी कजन को रोकने के लिए आता है और उसे वहाँ रोक लेता है और अलेग्रा बच जाती है। अब अलेग्रा आयरिस के साथ उसके ऑफिस में काम करने लग जाती है एज ए इंटर्न, क्योंकि वो निर्दोष साबित हो चुकी होती है। फिर दिखाते हैं रैमजी ने स्टार्ट में जिस डीलर जिसका नाम मिच रेमेरो होता है उसको मारा होता है, उसकी बॉडी का उस पार्ट का एनालाइज कर रहा होता है जहाँ पर उसने अटैक किया होता है। कि तभी वो आदमी अपने बेड से उठ जाता है और रैमजी पर अटैक कर देता है और ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है।